बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक सर्दियों में नज़ला, ज़ुकाम और छाती का इन्फेक्शन क्यों बढ़ जाता है। गर्मियों में ये इन्फेक्शन बहुत कम देखने को मिलता है। दरअसल सर्दी के मौसम में जब दर्जा हरारत कम होता है तो हमारी नाक, गले और सांस की जो नालियां हैं वो सिकुड़ जाती हैं, झिल्लियाँ सिकुड़ जाती हैं। जिस्म का कुदरती दफाई निज़ाम, जिसे हम इम्यून सिस्टम कहते हैं, डिफेंस सिस्टम कहते हैं, कुछ कमज़ोर पड़ जाता है, जो हमें मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों से बचाता है। तो डिफेंस सिस्टम के कमज़ोर पड़ने की वजह से ये मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियाँ सर्दियों में बहुत ज़्यादा आम हो जाती हैं। ऐसे में जब हम ठंडी हवा में सांस लेते हैं तो बहुत से वायरसेस जैसे कि इन्फ्लुएंजा वायरस, राइनो वायरस या कोरोना वायरस आसानी से जिस्म में दाखिल हो जाते हैं। जब ये वायरस जिस्म में दाखिल होते हैं तो स्टार्टिंग में ये नज़ला, ज़ुकाम पैदा करते हैं, और अगर इनका बरवक्त इलाज ना किया जाए, गले का दर्द या इन्फेक्शन का इलाज ना किया जाए, तो ये इन्फेक्शन नीचे जाकर सांस की नाली यानी ब्रोंकाई को मुतासर कर देते हैं, और ये इन्फेक्शन हम बढ़ता बढ़ता चेस्ट इन्फेक्शन या ब्रोंकाइटिस कहलाता है, और आहिस्ता आहिस्ता ये नमूनिया में कन्वर्ट हो जाता है और नमूनिया हो जाता है। यही वजह है कि सर्दियों में खांसी, बलगम और सीने का बोझ आम हो जाता है। ये बीमारियां बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं, ख़ास तौर पर छोटे बच्चों में, बूढ़ों में, और ऐसे मरीज़ जहाँ को किसी किस्म की उनको कोई क्रॉनिक बीमारी है या दमे के मरीज़ हैं, उनमें ये शिकायत बढ़ जाती है। अगर इसकी बचाव की बात करें तो सर्दियों में हमें चाहिए कि गर्म पानी का इंटेक ज़्यादा करें। हम पानी कम पीना शुरू कर देते हैं, तो लिहाजा सर्दियों में भी पानी का इंटेक ज़्यादा करें और गर्म पानी पिएं। ठंडी हवा में मुंह और नाक को ढांप कर निकलें। गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें। मिट्टी, कट्टे और डस्ट से बचें। विटामिन सी का इस्तेमाल ज़्यादा करें। शहद का इस्तेमाल करें। अदरक और लीमों का इस्तेमाल ज़्यादा करें। कहवे का इस्तेमाल ज़्यादा करें। गर्म मशरूबात का इस्तेमाल ज़्यादा करने से आपका जिस्म गर्म रहता है और मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों से बचा रहता है। ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल ज़्यादा करें। अगर आपकी पहुंच से दूर हो तो उनमें खजूर का इंटेक ज़्यादा करें। खजूर आपको मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों से बचाती है, आपके छाती को साफ रखती है, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गले के इन्फेक्शन से भी आपकी हिफाजत करती है, आपके इम्यून सिस्टम को एक्टिव रखती है, बूस्ट करती है, ताकतवर रखती है, जिससे आपका जिस्म मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों से बचा रहता है। अगर आपको बुखार हो या सांस में दिक्कत हो तो फ़ौरन डॉक्टर से रजू करें। बहुत से दोस्त अहबाब क्या करते हैं कि मुख्तलिफ़ किस्म की एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल करते रहते हैं। नज़ले, ज़ुकाम ये एक वायरल इन्फेक्शन है, इसमें किसी किस्म का एंटीबायोटिक इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं होती है। हाँ, अगर आपको गले में इन्फेक्शन है, दर्द है या छाती में इन्फेक्शन हो रहा है तो एंटीबायोटिक का इस्तेमाल हमेशा अपने मुस्तनिद डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक करें। खुदकार के तौर पर एंटीबायोटिक का इस्तेमाल आपकी सेहत के लिए, आपकी फैमिली के लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। याद रखें, सर्दी दुश्मन नहीं है, सर्दी हमारी दोस्त है, सिर्फ एहतियात की मोहताज है। तो उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो से आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। मज़ीद अच्छी अच्छी मालूमाती वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। अल्लाह आपको सेहतमंद रखे, खुश रखे, खुश रहें और खुशियां बांटते रहें।